आप में से बहुत से लोग इस खूबसूरत बेल का नाम जानते होंगे। ये है झुमका बेल या इसे रंगून क्रीपर भी कहा जाता है। अमूमन इसे घर की एंट्रेंस या दीवारों पर चढ़ाया जाता है। इसमें साल में तकरीबन 7 से 8 माह तक फ्लावरिंग रहती है। ये सर्दियों के मौसम में डोरमेंसी में चले जाती है, अपने लीव्स शेड ऑफ कर देती है। इस बेल का एक बहुत ही अहम करैक्टर है, इसको मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। आप देखिए, अब आपको कुछ व्हाइट कलर में फ्लावर्स दिखाई देंगे, कुछ होंगे पिंकिश और कुछ होंगे डार्क रेड कलर के। अब ये जो व्हाइट कलर है ये स्टेज 1 होती है इनकी। सेकंड स्टेज पे ये जरा पिंक कलर के हो जाते हैं और थर्ड स्टेज पे ये डार्क रेड कलर के।